और अभी हम शाम हो रही है, अभी हम जा रहे थे मीडियम से क्वीन स्ट्रीट जा रहे थे, वापस अपने घर जा रहे थे। भाई इतनी तेज बारिश हुई है, हद नहीं है भाई। हमारा सिर भीग चुका है। बहुत बारिश है गाइस, ये बवाल बारिश है बे, बवाल। यहाँ पे पता ही नहीं चलता बारिश कब हो जाती है। ऐसे ऐसे अभी धूप में, कभी धूप निकल जाती है, ऐसे कुछ समय धूप निकलती है, कुछ समय बारिश हो जाती है। तो बारिश में बहुत मजा आ रहा है। ऐसे गाइस तुम मतलब के खेलो, मैं बोल रहा हूँ